الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، عن أم سلمة رضي الله تعالى عنها قالت: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا حضرتم المريض أو الميت فقولوا خيرا، فإن الملائكة يؤمنون على ما تقولون. قالت: فلما مات أبو سلمة أتيت النبي صلى الله عليه وسلم فقلت: يا رسول الله، إن أبا سلمة قد مات. قال: قولي: اللهم اغفر لي وعاقبني من عقبة حسنة. قالت: فقلت: فأعقبني الله من هو خير لي منه محمد صلى الله عليه وسلم. یہ پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی پیاری وصیتوں کا سلسلہ چل رہا تھا. حضرت ام سلمہ فرماتی ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب تم کسی مریض کے پاس آؤ یا کسی میت کے پاس آؤ تو اچھی بات کہو، فقولو خیر، اچھی بات کہو، اس لیے کہ جو کچھ تم کہو گے اللہ کے فرشتے اس پر آمین کہیں گے. فَإِنَّ الْمَلَائِكَةَ يُؤْمِنُونَ عَلَى مَا تَقُولُونَ. تم میت کے پاس، مریض کے پاس آ کر جب کلمات کچھ کہو گے تو اچھی بات کہو، اس لیے کہ ایسے موقع پہ اللہ کے فرشتے بیٹھے ہوتے ہیں، وہ آمین کہتے ہیں. حضرت ام سلمہ فرمانے لگی کہ میرا شوہر ابو سلمہ کا انتقال ہو گیا. میں حضور علیہ الصلوۃ والسلام کو بتانے کے لیے کہ میرے شوہر کا انتقال ہو گیا ہے، تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یوں کہو: اے اللہ میری بھی بخشش کر دے، اس کی بھی بخشش کر دے، اور مجھے اس سے بہتر کوئی چیز عطا فرما. وَعَاقِبْنِي مِنْ عُقْبَى حَسَنًا. میں نے ایسے ہی کہا جیسے اللہ کے نبی نے مجھ سے کہا، تو پھر کیا ہوا؟ اللہ نے میری اس گھڑی کی دعا سن لی اور مجھے ابو سلمہ سے زیادہ اچھا شوہر محمد رسول اللہ مل گئے. بعد میں ام سلمہ حضور کے نکاح میں آ گئی. فرمایا اس گھڑی یہ دعا قبول ہو گئی. تو میں سوچ تو رہی تھی ابو سلمہ سے اچھا شوہر بھی کوئی ہو سکتا ہے، لیکن اللہ کے نبی نے کہا تم کہو نا دعا، اللہ مجھے اس سے بہتر چیز دے دے، اس سے بہتر. تو میں نے کہا، تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی دعا کا اثر ہوا کہ اللہ نے مجھے اس سے بہتر محمد رسول اللہ عطا فرما دی. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیم یہ ہے کہ مریض کے پاس آؤ یا میت کے پاس آؤ تو اچھی بات کہو، فرشتوں کی آمین ملے گی، وہ دعا کی قبولیت کی سفارش کر رہے ہوتے. مرض یہ اللہ کی ایک نعمت ہے اللہ کے نیک بندوں کے لیے. مرض: ان المرض نعمت من اللہ علی عبادی الصالحین. اللہ کے نیک بندوں کی زندگی میں کوئی مرض آ جائے تو حقیقت میں یہ اللہ کی ایک نعمت ہے، ایک نعمت ہے. ایک شخص عورت آئی، اس نے اپنی بیٹی کا رشتہ حضور کی خدمت میں پیش کیا، اس کے تذکرے کرتی رہیں کرتی رہیں، ساتھ یہ بھی کہا آج تک کبھی اسے بخار نہیں ہوا، کوئی شکایت اسے نہیں ہوئی. تو اللہ کے نبی فرمانے لگے: ولا حاجت فی ابنتک، ہمیں تمہاری بیٹی کی کوئی ضرورت نہیں. اللہ کے نیک بندوں پہ کچھ نہ کچھ تو تکلیف آتی ہے. مرض بھی ایک نعمت ہے اللہ کی، اللہ کی ایک نعمت ہے. ایک عورت کا شوہر سے جب میاں بیوی زندگی گزار رہے تھے، نیک بیوی تھی، شوہر بھی اللہ کا نیک تھا، ایک دن رات میں اس کی آنکھ کھلی، اس نے اپنی بیوی سے کہا پانی لے آؤ. وہ شوہر کی اطاعت میں کھڑی ہوئی، پانی لے کے آئی تو شوہر کا جی خوش ہوا. کہنے لگا شوہر: بتاؤ کیا مانگتی ہو، کوئی چیز مانگو. تو وہ کہنے لگی: تم مجھے طلاق دے دو. وہ پریشان ہو گیا،
आज तक मैंने तुम्हें कुछ नहीं कहा, तकलीफ नहीं दी, परेशान नहीं किया, तुम मुझसे तलाक मांग रही हो। कहा तुमने कहा था ना जो मांगना है मांग लो, मैं तलाक मांग रहा हूँ। क्या ठीक है? सुबह हुज़ूर अलैहि सलातो वसलाम की खिदमत में जाएंगे, बात अर्ज कर देंगे जैसे आप अल्लाह के नबी फरमा देंगे। रास्ते में मियाँ बीवी दोनों साथ जा रहे हैं, उस मर्द को ठोकर लगी, खून निकला, इस औरत ने अपनी ओढ़नी जल्दी से उसे फाड़ा और अपने शौहर का खून साफ किया, पट्टी बांधी, कहा आप चलो वापस चलो, अब मुझे तलाक नहीं देनी। उसने कहा क्यों, पहले तुम तलाक मांग रही थी। कहने लगे असल बात यह है कि मैंने नबी अलैहिस्सलाम के इरशाद सुने थे कि अल्लाह के नेक बंदों पे तकलीफें आती रहती हैं, मैं जब से इस घर में आई हूं कोई तकलीफ नहीं देखी मैंने तेरे पास, तू मजे में रह रहा है, मुझे कहीं डर हुआ कहीं अल्लाह तो इससे नाराज तो नहीं है। अल्लाह अकबर, आज तो ये तकलीफ हुई, मुझे उम्मीद हो गई कि अल्लाह की रहमत तेरी तरफ भी मुतवज्जे है। हाँ मेरे अजीजो, एक सोचने का अंदाज ये भी है, हमारे घर में जरा सी बीमारी आ जाए तो आमलों के मजे आ जाते हैं, आमलों की दुकान चमक जाती है, मजे आ जाते हैं उनके, एक कोई उधर भाग रहा है कोई उधर भाग रहा है। क्या नबी नहीं बीमार हुआ, सहाबा नहीं बीमार हुए, औलिया पे तकलीफें नहीं आई? एक सहाबी तो 33 साल तक बिस्तरे पे पड़े रहे, न दाएं करवट न बाएं करवट, खाना भी वहीं, कदाए हाजत भी वहीं, 33 साल तक इमरान इब्ने हुसैन चमकता चेहरा। अल्लाह तेरी अगर ये रजा है तो मैं भी तेरी इस रजा पे राजी हूं। तो बीमारी तकलीफ अल्लाह के नेक बंदों के लिए अल्लाह की एक नेमत है, अल्लाह की एक नेमत है। आती रहती है छोटी मोटी तकलीफें, तो जब किसी को इस नेमत में देखो तो उसे मायूस न करो, इयादत करने जाओ, इयादत करने जाओ तो मायूस न करो, उसका हौसला बढ़ाओ, भाई अल्लाह की रहमत तुम तर मुतवज्जे। नबी फरमाया करते थे ला बासा तोहरुन, ला बासा तोहरुन, कोई बात नहीं तेरी बिल्कुल सफाई हो रही। मां भी तो बच्चे का साबन मेल उतारती है ना, साबन लगाकर, बच्चा रो भी रहा होता है फिर भी मां साबन मल रही होती है, वो और चीखता है, मां और साबन लगाती है, बताओ मां शफकत कर रही होती है जुल्म कर रही होती है? सब कहते हैं शफकत कर रही है, अगर यूं ही छोड़ देता तो गंदा हो जाता, बदबू आती। अल्लाह मियां यूं ही छोड़ देता तो गुनाहों की गंदगियों में गंदा हो जाता। हां बीमारी आई तकलीफ आई, साबन लगा, रोया, ये रोया सही, इसे तकलीफ महसूस हुई, दर्द हुआ, लेकिन अल्लाह अपने बंदे को चमकाना चाहता है। रोया ये बच्चा भी तो रोता है, लेकिन उसे पूरे तौर पे अंदाजा नहीं मां कितनी मेहरबान है। बाद में कहते हैं हां अम्मा ने नहलाया था, अच्छा किया था। जब ये भी इसकी भी आंखें खुलेंगी अल्लाह के दरबार में जाएगा, और जब उस बीमारी पर इनामात देखेगा कहेगा अल्लाह ने अच्छा किया था, अल्लाह ने अच्छा किया था। तो बीमारी भी अल्लाह की एक नेमत है, नहीं घबराना चाहिए, हां अल्लाह की तरफ रुजू करना चाहिए। आफियत मांगना ये बंदगी की शान है, अल्लाह से आफियत मांगे। अजमाइशों के हम काबिल नहीं है, अजमाइशों के काबिल नहीं है, कमजोर लोग हैं, पत्नी पांव डगमगा ना जाए, घबरा ना जाए। बंदगी मांगते रहना, सेहत मांगते रहना, ये तो शान बंदगी है, ये अल्लाह को पसंद है, ये अल्लाह को पसंद है। लेकिन बेसब्री नहीं, शिकवे शिकायत नहीं, अल्लाह का डर ना छोड़े, अल्लाह का डर ना छोड़े, उसकी रजा पे राजी रहें कि इसमें मेरा भला होगा। जब ये होगा ना मेरा भला होगा तो फिर इंशाल्लाह आपको बीमारी में तकलीफ नहीं होगी, बड़ा मजा आएगा। कैसे? जब आपको डॉक्टर सुई चबोता है, बताओ दिल खुश होता नहीं होता? अच्छा डॉक्टर ने पहले मुझे चेक कर लिया, पहले मुझे सुई लगाई, लोग इंतजार में बैठे, पहले मुझे सुई चबो दी। क्यों? आपके जहन में एक बात है, इसमें मेरा भला है, तो उसके सुई चुबोने पर भी उसका शुक्रिया अदा कर रहे हैं ना, उसके सुई चुबोने पर भी शुक्रिया अदा कर रहे हैं। अगर यह ख्याल आ जाए कि इस बीमारी में मेरा भला है, तो बजाय शिकवे के उस पर भी अल्लाह का शुक्र बजा लाएंगे।
और अगर डॉक्टर के अलावा कोई और सुई चुभोई तो लड़ने खड़े हो जाएंगे, लड़ने खड़े हो जाएंगे। तो ये ध्यान रहे कि इसमें भी बड़ा भला है, अल्लाह बड़ा हकीम है, हकीम अल्लाह बड़ा रहीम है, रहीम बड़ा मेहरबान है, बड़ा मेहरबान। तो बीमारी भी अल्लाह की एक नियामत है अल्लाह के नेक बंदों के लिए। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया करते थे, हत्ता शौका युशाकुहा इल्ला कफर अल्लाह बिहा मिन खताया, यहां तक कि अगर कांटा भी चुभ जाए उससे भी अल्लाह इसकी खताओं को साफ फरमा देते, कांटा चुभ जाए उससे भी इसके गुनाह माफ फरमाते। तो जब आदमी इयादत करना जाए, और इसलिए इयादत की बड़ी फजीलत है, आप अलैहि सलातो वसलाम फरमाया करते कि जब मुसलमान इयादत के लिए जाता है अल्लाह के लिए, तो वो जन्नत के बाग में होता है। जितनी देर इयादत करता है वो जन्नत के बाग में। और एक रिवायत फरमाया कि जब ये इयादत करने जाता है तो मीलोहा मील जहन्नम से इसे दूर कर दिया जाता। तो जब वहां जाए तो अच्छे अंदाज में गुफ्तगु करें, उसका हौसला बढ़ाएं, हिम्मत दें, उसे फजाइल सुनाएं। हुज़ूर अली सलातो वसलाम इयादत करने के लिए गए सहाबी रसूल की, और साथ फरमाने लगे साथ की इयादत के लिए गए, तो हुज़ूर अली सलातो वसलाम आए तो अपना हाथ उनकी पेशानी पे रखा, और पेशानी पे रखकर सीने को यूं मलने लगे, और फरमाने लगे अल्लाहुम्मश्फी सादन, अल्लाहुम्मश्फी सादन, ए अल्लाह साद को शिफा नसीब फरमा, साद को शिफा नसीब फरमा। फिर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इब्ने अब्बास ने एक रिवायत नकल फरमाई, फरमाया जो किसी मरीज के पास हाजिर हो और उसके पास बैठ के सात मरतबा ये कलिमात कहे, असअलुल्लाहुल अज़ीम रब्बल अर्शिल अज़ीम अन यशफियका, ये सात मरतबा कहे, असअलुल्लाहुल अज़ीम रब्बल अर्शिल अज़ीम अन यशफियका, सात मरतबा कहे, अल्लाह इसकी बरकत से उसे शिफा नसीब फरमा दे। ये नबी का बताया हुआ दम है, दम हाँ, नबी के आमाल में बड़ी बरकत है। अल्लाह के नबी ने इस अंदाज में इयादत की है, किसी तोते वाले के पास नहीं गए, किसी फुटपाथ वाले के पास नहीं गए, किसी मलंग के पास नहीं गए, किसी बेदीन के पास नहीं गए। मेरे नबी बहुत कुछ उम्मत को देकर गया है, बहुत कुछ देकर, किसी के पास जाने की जरूरत नहीं। मेरे नबी बहुत कुछ उम्मत को दे गए, सेहत की चीजें भी दे गए, बीमारी की चीजें भी दे गए, खुशहाली के अहकामात भी दे गए, तंदस्ती के तौर तरीके भी बता गए, सब कुछ बता गए, ताकि इसका ईमान बचा रहे, कहीं लूट ना जाए, कहीं लोग इसे लूट ना लें, कहीं इसका ईमान ना खराब करें। फरमाया ये सात मरतबा पढ़ लो, और अगर फिर भी आफियत नहीं मिलती तो क्या बात है। मैंने अर्ज किया ना, अल्लाह हकीम है, अल्लाह हकीम है और उसकी हिकमत जानता है वो खुद ही, पता नहीं इसमें कितना भला होगा, इसके लिए कितना भला होगा और कितनी अल्लाह की रहमत। एक अरब नौजवान था, माओ बच्चों के साथ हिजरत करके दूसरे मुल्क आए हुए हैं, बड़ी आजमाइश की जिंदगी में, बड़ी आजमाइश की जिंदगी। किसी ने उस अरब से कहा कि तुम इतने दूर हिजरत करके आए हो और इतनी तकलीफें उठा रहे हो, अगर तुम वाकई अल्लाह के प्यारे हो तुम्हारी दुआएं क्यों कबूल नहीं होती, इतनी अजमाइश, तुम्हारे बच्चे, तुम्हारी बीवियां, तुम खुद हिजरत, इतनी तकलीफें, तो उस अल्लाह दीन की समझ नसीब फरमा दे। फरमाया बस औकात क्या होता है, तुम्हें बच्चे का मांगना अच्छा लगता है तो आप उसे फौरन नहीं देते, फौरन नहीं देते, क्यों, लोगों को दिखा दे कितना अच्छे तरीके से मांग रहा है बच्चा, मांगने का अंदाज कितना अच्छा है, कितना अच्छा है इसका, आपको उसका मांगना अच्छा लगता है। तो अल्लाह रब्बुल इज्जत को भी हमारा मांगना अच्छा लगता है, वो चाहता है कि मेरा बंदा मुझसे मांगता ही रहे। हाँ, और जिस फकीर से बस अवत आप तंग आ जाते हैं, रुपया देकर चल भाई चल जान चल यहां से निकल, एक रुपया देकर भगा देते हैं, और जिस बच्चे को मांगना अच्छा लगता है, देख देखो कितना अच्छा मांग रहा है, बेटे और मांगो कैसे मांग रहा है। तो दीन की समझ की बात है, दीन की समझ की बात है। कहने लगा अल्लाह को हमारा मांगना अच्छा लगता है, इसलिए हमारा काम मांगना है, अल्लाह को हमारा मांगना ही पसंद है, हम इस पे राजी है। फौरन दे तो दुआएं कहां होती,
इतना कहां मांगते, जो आखरत का जखीरा होता है वो कहां मिलता। तो जब मरीज के पास जाएं तो अच्छे अंदाज में उसे तसल्ली दें, बल्कि इससे बढ़कर, इस वक्त मरीज अल्लाह की रहमत के करीब है। हुज़ूर अलैहिस्सलाम फरमाया करते थे, उदुल मर्दा व मुरूहुम फलयदउ लकुम, मरीज से ये भी कौमियां हमारे लिए भी दुआ कर दे। अल्लाह, उस नबी फरमाने लगे उससे कहो भाई हमारे लिए भी दुआ कर दे, इस वक्त तू अल्लाह की खास रहमत के नीचे है, तेरी बात बन जाएगी, तुम हमारे लिए भी दुआ कर दो। हाँ, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इतना जरूर ख्याल करना इयादत में कि मरीज को तुम्हारे आने जाने की वजह से बार बार तंगी ना हो, इतनी देर ना बैठना कि उसे परेशानी हो, उस पर खाने पीने का बोझ ना डालना। इयादत उसका दिल बढ़ाने के लिए, उसे राहत देने के लिए, उसे तसल्ली देने के लिए, उसका हौसला बढ़ाने के लिए ये। और एक ये कि मरीज, यार तुम तो बहुत ही कमजोर हो गए, पहले कम था अब और ज्यादा हो जाएगा। और एक ये कि बड़े अच्छे लग रहे हो माशाल्लाह, बड़े अच्छे लग रहे हो, हाँ बड़े अच्छे लग रहे हो, या तुम पर तो अल्लाह की बड़ी रहमत है माशाल्लाह, अल्लाह की खास रहमत तुम्हारी तरफ मुतवज्जे है। तो अंदाज हो इयादत करने का भी। हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमा इस तरीके से। फिर कोई शख्स ऐसा है जो दुनिया से जा रहा है, ऐसा मरीज है, तो हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया कि फिर लक्किनु मौताकुम ला इलाहा इल्लल्लाह, फिर जब तुम इसके पास बैठो तो इसे ला इलाहा इल्लल्लाह की तलकीन करो, इस ला इलाहा इल्लल्लाह की तलकीन करो, और जब वो एक मरतबा पढ़ ले तो फिर खामोश हो जाओ, इसलिए कि मन का ना आखिर कलाम ला इलाहा इल्लल्लाह दाखिल अल्जन्ना, जिसका आखिरी कलाम ला इलाहा इल्लल्लाह होगा वो जन्नत में दाखिल हो गया। अब जब उसने आखिर में इतना पढ़ लिया, अब तुम खामोश हो जाओ, जब तक कोई और बात ना करे वो उस वक्त तक खामोश रहो, अगर उसने कोई और बात कर दी बीच में फिर उसे ला इलाहा इल्लल्लाह की तलकीन करो, ताकि दुनिया से जाते जाते उसका आखिरी कलाम ये हो। और जब इसका मौत का वक्त करीब आ जाए तो इसे क़िबला रुख लिटा दो, और जब इसकी रूह कब्ज हो जाए इसकी आंखें बंद कर दो, और मुस्तहब है जब उसका इंतकाल हो जाए तो कहो इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन, बस ये कहो, आंखों से आंसू जारू हो जाए कोई बात नहीं। नबी अलैहिस्सलाम फरमाया करते थे, दो आवाजों पे खास तौर पे अल्लाह की लानत होती है, एक वो जब खुशी हो तो मौसीकी की आवाज हो, और दूसरा वो जब मैयत और गम हो और उस वक्त नोहे का आवाज हो, नोहे की आवाज, चीखो पुकार, हाँ गरीबान फाड़ना, बालों को नोचना, सीने पे मारना, अल्लाह को इन दोनों आवाजों पे, दोनों आवाजें नापसंद हैं, इन आवाजों पे अल्लाह की लानत बरसती है, लानत बरसती है। तो इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन, इस अंदाज में, अलबत्ता आंखों से आंसू जारी हो जाना, प्यारा नबी का बेटा इब्राहिम उसका इंतकाल हो गया, हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम के आंखों से आंसू जारी हो गए, हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया, हाँ इन्नल ऐन तदमउ वल क़ल्बु यहज़नु वला नक़ूलु इल्ला मा युर्ज़ा रब्बुना व अना बिफ़िराक़िका या इब्राहिम लमहज़ूनून, मेरे आंखों से आंसू बह रहे हैं, मेरे दिल में गम जरूर है, लेकिन मैं अल्लाह के फैसले पे राजी हूं, और इब्राहिम मैं तेरी जुदाई पे जरूर गमगीन हूं। हाँ, तो गम एक फितरती चीज है, फितरती चीज है, आंखों से आंसू बह जाना एक फितरती बात है, ये मोहब्बत का तकाजा है, लेकिन जजा फजा शिकवे शिकायत ये मोमिन की शान नहीं है। अगर ये ऐसा करता है तो मैयत को इससे तकलीफ होती, मैयत को इससे तकलीफ होती है। हां अगर वसीयत, मैयत पहले से वसीयत कर गया हो मेरे मरने के बाद ये ना करना, और तुम्हारे हर उस अमल से जो शरीयत के खिलाफ मैं उससे बरी हूं ये वसीयत करके लिख गया, तो बाद में उसके वो रसा कुछ भी करते रहे मैयत को गुनाह नहीं मिलेगा, इसलिए वसीयत कर देनी चाहिए। तफसीर है इंशाल्लाह कल अर्ज कर दूंगा कि वसीयत किस तरीके से करनी चाहिए। अल्लाह भाई अमल की तौफीक नसीब फरमा दे। अल्लाहुम लकल हम्द कुल्लू व लकल शुक्र कुल्लू, अल्लाहुम लकल हम्द कुल्लू व लकल शुक्र कुल्लू, अल्लाहुम आइन्ना अला ज़िक्रिक व शुक्रिक व हुस्न इबादतिक,
اللهم إنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك نستغفر الله نستغفر الله نستغفر الله سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله والحمد لله والحمد لله.